बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं खैरियत से हूँ और उम्मीद करती हूँ आप सब भी खैरियत से होंगे। आज मैं आपके लिए एक हर्बल टी लेकर आई हूँ। ये आपको खांसी, नज़ला, गला ख़राब जैसी बीमारियों से दूर रखेगी। और आपको पता है सर्दी के मौसम में तो ये ऐसी बीमारियाँ बहुत ज़्यादा होती हैं, तो ये हर घर की ज़रूरत है। चलें इसको बनाने का तरीका देखते हैं। ये है शरबत सदर। ये मेरे पास है अजमल का। आप करशी का, हमदर्द या तैयबी का किसी का भी ले सकते हैं। ये मेडिसन आपको मेडिकल स्टोर पे आराम से मिल जाएंगी। और नंबर 2 है लऊक़ ख़यार शनबर। इसको भी आप करशी, हमदर्द या तैयबी का जो सा भी आपको मिले वो आप ले लीजिए। और नंबर 3 पे है लऊक़ सपस्तान। मेरे पास ये तैयबी का है। इसको बनाने के लिए आपको हाफ़ कप गरम पानी चाहिए। और गरम पानी के अंदर आपको 1 टीस्पून जो है मिलाना है शरबत सदर। और इसको आप गरम पानी में मिक्स कर लीजिए। फिर आपने मिलाना है इसके अंदर लऊक़ सपस्तान। इसको 1/4 टीस्पून आपको मिलाना है। आपको पता है ये लऊक़ वग़ैरह तो ज़रा थिक होते हैं, तो वो ज़रा मुश्किल से ही निकलते हैं और मिक्स भी ज़रा मुश्किल से होते हैं, मगर ये कि गर्म पानी में आराम से हो जाएगा डिज़ोल्व। फिर आपको इसमें मिलाना है 1/4 टीस्पून लऊक़ ख़यार शनबर। इन सारी चीज़ों को मिक्स करने के बाद आपने इसे सुबह नहार मुँह और रात में सोते वक्त यूज़ करना है। और आप इसको बच्चों को भी दे सकते हैं, मगर ये याद रखिएगा कि ज़ियाबिटीज़ के मरीज़ जो है इसको यूज़ ना करें। अल्हम्दुलिल्लाह इसके इस्तेमाल से मुझे जब खांसी या नज़ला होता है, गला ख़राब होता है मेरा, तो मेरा विदाउट एंटीबायोटिक से सही हो जाता है। इंशाल्लाह जब आप यूज़ करेंगे तो आपको भी इसका बहुत फ़ायदा होगा। अपना फ़ीडबैक मुझे ज़रूर दीजिएगा और इसको यूज़ ज़रूर कीजिएगा। इंशाल्लाह आप सर्दी को एंजॉय कर सकेंगे इसको यूज़ करने के बाद। और इंशाल्लाह फिर मुलाकात करते हैं आपसे किसी नई मज़ेदार सी रेसिपी और फ़ायदेमंद टिप्स के साथ। अपना बहुत ख़याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह।